सरहद के पास एक पाकिस्तानी गांव में अहमद और उसका तोता चांद रहते थे। अहमद रोज चांद को हरे झंडे के रंग के दाने खिलाता और चांद खुशी से चहक उठता। एक दिन तेज हवा चली। अहमद का तोता उड़कर सरहद पार भारत के गांव में पहुंच गया। वहां एक नन्ही लड़की अनु ने उसे पकड़ लिया। अनु को पता चला कि यह तोता पाकिस्तान से आया है। 14 अगस्त की सुबह अनु बाढ़ के पास आई। अहमद भी झंडा लिए वहां खड़ा था। अनु ने मुस्कुराकर तोता वापस किया और साथ ही एक छोटा सा सफेद फूल दिया। अहमद ने कहा, धन्यवाद, ये मेरी आजादी का सबसे कीमती तोहफा है। अहमद के तोते के लिए एक लाइक तो बनता है।